हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स की ओर से आज आपके लिए पेश करता हूं यामा नेचुरल साउंड एवी रिसीवर, जिसका मॉडल नंबर है HTR5730। दोस्तों, बहुत अच्छी कंडीशन का आप देख रहे हैं स्क्रीन पे। ये यामा AVR आया है और सनीमा DSP डिजिटल इसमें प्रोसेस मिलता है DTS सराउंड के साथ। बाकी आप इनपुट सिलेक्टर्स में भी इसमें इसमें आप इनपुट में चला सकते हैं MD वीडियो, ऑक्स, CD वगैरह के ऑप्शन। बाकी इसमें रेडियो FM है ही। तो चलिए मैं इसको चलाकर दिखाता हूँ और कुछ इसकी फंक्शन आपको इसके दिखा देता हूँ। ये पावर ऑन ऑफ करेंगे हम यहाँ। ये मेन मास्टर वॉल्यूम है इसका, अप डाउन यहाँ से कर सकते हैं। ये स्पीकर A B और एंड ऑफ। बाकी आप स्टीरियो ये देख सकते हैं, स्टीरियो और सराउंड आप यहाँ से ले सकते हैं। ये AM की प्रोग्राम टूनिंग के लिए है ये, और बेस टेबल के लिए ये कंट्रोलर है, यहाँ देख सकते हैं। ये प्रीसेट टूनिंग के लिए है। ये इनपुट है, जैसे कि CD इनपुट में VCR, Vaux एंड TV, DVD ऑटो, और ये Vaux एंड ये टूनर, ये देख सकते हैं यहाँ से टूनर। तो चलिए मैं FM चला कर दिखा देता हूँ। टूनिंग करेंगे, लोग करेंगे शोर, आजा करें और दोस्तों आप ये हमारे फ़ोन में ही है ये जो ये इसमें लाइटिंग में बबलिंग आ रही है। आप ये ना सोचें कि इसकी लाइटिंग में कोई प्रॉब्लम है, ये बिल्कुल प्रॉपर ओके है लाइटिंग। ये कैमरे से शूटिंग करने में ऐसा लग रहा है आपको। बाकी बहुत अच्छी आवाज़ है। ये इसका FM है। कौन बचेगा जब हमारा कोई दूसरा स्टेशन ट्यून कर लेते हैं। सारे स्टेशन वर्किंग हैं। आप यहाँ से मैनुअल ट्यूनिंग जैसे मैं कर रहा हूँ और ऑटोमेटिक ट्यूनिंग भी कर सकते हैं। और दोस्तों, ऑटोमेटिक ट्यूनिंग जब एंटीना की प्रॉपर सेटिंग होती है तब यहाँ से ऑटोमेटिक ट्यूनिंग करके ये अपना आप ही ये सेटिंग ये स्कैनर में आ जाता है FM। और एंटीना की सेटिंग अगर ठीक ना हो तो ये मैनुअल ही ट्यूनिंग करनी पड़ती है। FM ओके है, AM भी ओके है सब इसमें। अब दिखा देता हूँ CD। USB प्लेयर मैंने लगाया हुआ है इसके CD ऑप्शन पे। और दोस्तों, एक इसमें फंक्शन आपको मैंने पहले भी बताया था इसमें यामा में AV रिसीवर में, इसमें स्टीरियो एंड रॉक कॉन्सेप्ट आता है, जिससे इको इफेक्ट आवाज़ का बहुत शानदार इसमें होता है। मैं करके दिखाऊंगा आपको। देख सकते हैं इको। तेरी में मोहब्बत होगी, नाम निकलेगा तेरा ही लब से, जान जब इस दिले नाकाम से रुखसत होगी मेरे महबूब। ये स्टीरियो नॉर्मल आवाज़, और बाकी आप कंट्रोलर से ये ट्रेवल एडजस्ट कर सकते हैं। ये देख सकते हैं, यहाँ से बेस एडजस्ट कर सकते हैं। ये कंट्रोल आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, और इनपुट के लिए ये है। बाकी बहुत शानदार अच्छी कंडीशन में है, और फुल डिजिटल ये सिनेमा DSP में होता है ये प्रोसेस। तो चलिए मैं इसकी बैक साइड और कनेक्शन आपको दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये इसकी बैक साइड है। पहले डिटेल दिखा देता हूँ। यामा मॉडल नंबर HTR5730, यामा कॉरपोरेशन। वोल्टेज सिलेक्टर है, 240 वोल्ट से ऑपरेट है। आप यहाँ स्पीकर लगा सकते हैं सराउंड के। सराउंड आपने यहाँ लगाना है लेफ्ट एंड राइट, और फ्रंट स्पीकर आप बी फ्रंट आप इसमें लगा सकते हैं 2 स्पीकर, और A फ्रंट में आप लगा सकते हैं 2 स्पीकर। सेंटर के लिए ये है। ये इसका सबवूफर एक्टिव के लिए है। ये यहाँ देख सकते हैं, यहाँ एक्टिव सबवूफर भी लगा सकते हैं। FM का एंटीना, AM का एंटीना, और ये वीडियो ऑप्शन इसमें मॉनिटर द्वारा लगा सकते हैं। ये इनपुट के ऑप्शन हैं, यहाँ भी इनपुट के ऑप्शन देख सकते हैं आप। ये वीडियो ऑप्शन दोनों आउटपुट एंड इनपुट, और ये इनपुट वाले ऑप्शन हैं जिसमें आप MD वीडियो, ऑक्स, CD वगैरह यहाँ सब इसमें लगा कर चला सकते हैं, देख सकते हैं आप। और डिजिटल इनपुट भी है इसमें। बाकी तो इसमें इतना ही। चलिए प्राइस बता देता हूँ। देखा दोस्तों आपने, ये आज का ये हमारा प्रोडक्ट यामा नेचुरल साउंड, और बहुत अच्छी कंडीशन है। और ये रिसीवर AV रिसीवर आपको मिलता है 10,500 ओनली
10,500 रुपये का ये आपको मिलता है। इसको लेने के लिए मिल सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।